हाँ पापा, हाँ मंदिर में है, मंदिर में। अरे नहीं, झूठ क्यों बोलेंगे, मंदिर में है। हाँ मंदिर में है, मंदिर में। अरे नहीं नहीं, किसी के साथ मॉल में नहीं आए हुए हैं। नहीं नहीं, मॉल में नहीं आए हुए हैं। अरे हाँ, सब्जी मंडी में है। नहीं पापा, झूठ नहीं बोल रहे, सब्जी मंडी में है। हाँ अरे सब्जी मंडी में है। ए आलू ले, गोभी ले। हाँ सब। हेलो, क्या मेरे पास ज़्यादा नहीं है? हाँ हाँ हाँ, ट्यूशन में है पापा। अरे नहीं, झूठ नहीं बोले, ट्यूशन में। हाँ ट्यूशन में। अरे सच में, मॉल में कहाँ रहेंगे, ट्यूशन में। हाँ अभिषेक, राजीव सब आया हो। हेलो, हाँ पापा। नहीं, बाहर मॉल नहीं आए हुए हैं। हाँ कहाँ पर आए हुए आप? हाँ जागरण में जा रहे हैं। नहीं तो हम तो विजिट में है। हाँ हम जागरण में जा रहे हैं। अरे नहीं, कहीं किसी के साथ घूमने नहीं आए। इधर आई। हाँ देखिए, जागरण में आए हुए, नहीं कहीं पे आए हुए। ओम जय जगदीश हरे, स्वामी जय जगदीश हरे। हाँ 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 ठीक है, हम कॉल करते हैं आपको बाद में। मज़ा आया।